अपन नमस्कार नमस्कार कृष्णा एक सेकंड नमस्कार धन्य हो तुम तय जो मारता है तुम आइए दिन तुम हाँ गुड लो चलाओ लो कोई गीची बजाओ ना आएगा हाँ तभी अपनी रॉकेट बनाएंगे फॉलो जो बहुत बढ़िया काम सुन गए महाराज मंत्री जी जी महाराज ये क्या बकवास लगाई गई बच्चा ही रहो मैं सच्ची हो हम ये सच्ची और तुमने कब तक नाराज यहाँ रख मेरी नाराज मेरा ये कौन जी महाराज बोल रावण एको अहम कोई तुझको नास्ती एको हम कोई तुझको नास्ती न भूतो न भविष्यति अहम ब्रह्मास्मि महाराज कोई पर्चे दी के दयालु तो कोई पर्चे और दे मैं ही ब्रह्मा मैं ही ब्रह्मा मैं ही विष्णु मैं ही शंकर कहलाया ऐ समूचे ब्रह्मांडे केवल मैं समाया मंत्री जी जाओ और जाम का प्रबंध करो या मास्ता फुल आज वाले भान फुल ये भाना क्या है बोलो आए बोलो मेरी तमें जूनियो मांगे तब अति सुंदर शाबाश मेरे शेर ये 12 बच्चे हैं जुलाई में 12 वाला का माल अभी सुन वाला 5 बजे में खा लो मैं Sorry, mari makani. ಏನು? ಇಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಈಗ ಅಗರ್ ಕೋಸ ಕೊಡದೆ ಕೊಡಗೆ
लंका का मैं राजा है मेरे सवाल दो लंका का मैं राजा अस्कंदर है नाम मेरा और बचता लंका में रहते हुए हम जानते मैं ज्ञानी महाज्ञानी मैं ज्ञानी महाज्ञानी पंडित भी हूँ योद्धा भी हूँ मैं ज्ञानी महाज्ञानी पंडित भी हूँ योद्धा भी अरे युद्ध को युद्ध को चाहते होंगे हम जब मेरा दुश्मन कोई आए जब मेरा उस क्षण पर मैं कम करता हूँ लंका में रहते हुए हम और सुना चाहता है मंत्री सुन लो बोल जा दो ये कोई सिला रात का सुबह का ना सुन दो मैं सुबह नहीं तो सुन बोल हाय हाथ धरती से कमर तक रचना सौरभ मुझ में है भाग्य करते हैं सूर्य चंद्र उदय अस्त मुझ में है ताली बोलो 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 मैं हूँ राम लंकापति अरे मैं हूँ राम लंकापति सोने की है लंका मेरे दोस्तों सोने की है लंका मैं हूँ राम लंकापति ऐ शंकर मैं स्वर्ण को तहे हाथ में मिलाया मैंने मौत की गोद में लाखों को सुलाया मैंने जिस ओर मैं बढ़ गया उस ओर में छोड़ा मैंने झुलस दिया फूंक दिया हाथ में मिलाया मैंने जब मैं चलो धरती धसी आकाश भी कांपे तभी डरते हैं सब दुनिया वाले डरते हैं सब दुनिया वाले मैं ऐसा प्रचंड दिखलाता हूँ मैं हो रावण लंकापति मेरी
तारामंडल सूर्यमंडल मेरे रुधिरान से भरा दे है। मैं हो रावण लंकापति, सोने की है लंका मेरी। मैं हो रावण लंकापति। मंत्री जी जाओ और हमारे मनोरंजन के लिए डांस का प्रबंध करो। जाओ। जी आगे महाराज।
और आप तो क्या आप तो बहुत मेरे को बाबा ना मंत्री जी नर्तकी को मुहम्मद इनाम दिया जाए। इनाम तो ढूंढो जब मंडी का पैसा खाता माल प्रधान जी कब एडवर्टाइजमेंट का क्या शिशु लोग से दिवाली भाई महाराज कौन ऑर्डर करें थोड़ी देर बजट तो मेरा सिर में चले मारो मुझसे तेज बलशाली बहादुर प्रतापी शेर और शेर जिसकी भुजाओं के बल से सारा संसार कांप जाता है। मैं वह बहादुर हूँ जिसने सब छोटे बड़े को गुजर डाला। लंका पर शहंशाही कहाँ है छोटे बड़े राजा है। महाराज जानो अमर के पाई तो ये बताता हूँ कि विपक्ष में कौन हो नो कौन नहीं कोई तो विपक्ष में छोड़ कोई ये बोल ना तू बोल नंगा अच्छा वो डॉल में आता हूँ टाइम से बाबा बाहर उधारी दी डिपार्टमेंट ये दाई चाउमिन हाँ बोल की चाउमिन पर ढवना आयो दो करेंगे ऐसा नहीं है भाइयों बहनों डरना नहीं चाहिए मेरा हमारा मरना चाहिए ये किसी पढ़ाई से पकड़ाई गलत बात महाराज गजब होगी गजब है बता हुई अरे क्या हो गया? महाराज कोकरा त्यो मास सिद्धूस में था खरो दूसरा खत्म यार मैं चप्पट बाहर भी जावाई ये भाई बाहर हफ्ते में जाओ बाहर अरे ओ बेवकूफ क्या लगता है घर दूसरे मारे गए? ये सरासर बकवास सत्यानाश। क्या कभी ऐसा हो सकता है? भैया मेरी तो नाक कट गई भैया, मैं मर गई भैया, मेरी नाक कट गई भैया, ओ भैया मेरी तो नाक कट गई भैया, भैया मैं मर गई भैया। पापा की परी वो तो वाली ना करो मेरी तो नाक कट गई भैया, भैया ये आते मंत्री लोग मेरी मजाक कर रहे हैं भैया, भैया बंद कर
ये माँ बोल कर कोई बाली मर गई भैया, चलो भाई मेरी तो नाक कट गई भैया, बोल बोल मर गई भैया। हाय हाय सुमरता, ये तुझे क्या हो गया? तू तो पूरी तहु से लथपथ हुई है। हाँ लूट गई भैया, मैं मर गई भैया, मेरी नाक लग गई भैया। अरे बात क्या है? कुछ मुंह से तो बता। क्या बोलूं भैया, ना रहे सर पर बाल, ना रही मुंह पर नाक, मेरी तो नाक कट गई भैया। कछी ना कटे बात तब मैं बारी बची। दीपक अरे ये तेरी दुर्गति किसने की है? उनको मृत्यु का भय नहीं था? पहिना किससे नाक कटाया, पहिना किससे नाक कटाया। वही सुमरता, ये तूने क्या कर दिया? तेरी ये दुर्गति किसने की? किससे नाक कटाया। कौन है जिसने घर पर बैठे? कौन है जिसने घर पर बैठे? मृत्यु जाग बुलाया, बहना किससे नाक कटाया, बहना किससे नाक कटाया। भैया मर गई, मेरी तो नाक कट गई भैया। भाई दो लड़के राम लखन, क्या कहा? दो लड़के राम लखन? दो लड़के राम लखन, इस दंडक वन में आए हैं, इस दंडक वन में आए हैं। हमरा ये सिया नारी सुकुमारी के साथ में आए हैं। हमरा ये सिया नारी सुकुमारी के साथ में आए हैं। हाँ भैया, मैं मर गई भैया, दो लड़के राम लखन पंचवटी में आ रखे भैया, इन्होंने मेरी नाक काट डाली भैया, क्या करूं भैया, मैं तो मर गई भैया।
के ना लेकर जब जाए वहाँ के ना लेकर जाए वहाँ अभी हम और संग्रामिया अभी हम और संग्रामिया ये खड़ी खड़ी तुम जाकर महलों में आराम करो। मंत्री जी जाओ और बहन सुर्पणखा को महलों में लेकर जाओ। जो आज्ञा हो महाराज। वाह सीते, मेरे हृदय की स्वामिनी, तू वही सीता है। सीता जितना प्रेम ओ निर्दयी सीता, यद्यपि मैंने तुझे स्वयंवर में नहीं जीता, लेकिन एक दिन अवश्य जीतूंगा। तू पटरानी कहलाएगी। बल से, छल से, कपट से, धोखे से, बेईमानी से और चालाकी से जिस प्रकार भी हो सके मैं तुझे अवश्य आऊंगा। हाँ, कुछ याद आया। गान लगा फिर वह भी उचित समय पर। तुम्हारी ठीक है, मैं अभी जाता हूँ और उसकी सहायता से अपना कार्य सिद्ध करता हूँ। अभी जाकर मैं उसे धीर योद्धा बनाता हूँ, कपट से, छल से, प्रेम से, चालाकी से सुंदरी को उठाता हूँ। यद्यपि मैं स्वयंवर में परेशान होकर आया हूँ, फिर भी एक बार मैं अपनी किस्मत आजमाता हूँ।